दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी कॉफी के बारे में बताऊंगा जिसको पहले एक जानवर खाता है और उसके मल में जो वो बीज निकलता है उससे वो कॉफी बनाई जाती है। कोपी लुवाक यह दुनिया की सबसे महंगी कॉफी में से एक है। यह इंडोनेशिया में एक विशेष प्रकार के जानवर सीवेट द्वारा खाए गए और निकाले गए कॉफी बीन से बनती है। 1 पाउंड कोपी लुवाक कॉफी की कीमत 50,000 तक हो सकती है। क्या आपको इस कॉफ़ी के बारे में पहले पता था? कमेंट करके ज़रूर बताना और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कर देना।